नमस्ते, मैं हूँ गिरीश रामचंदे और एचवीसी क्विज में आप सभी का स्वागत है। Question number 1. Which terminal will have a high resistance value in a hermetically sealed compressor? hermetically sealed compressor में इनमें से किस टर्मिनल की हाई रेजिस्टेंस वैल्यू होती है? ऑप्शन ए कॉमन टर्मिनल, ऑप्शन बी स्टार्टिंग टर्मिनल, ऑप्शन सी both running and starting terminal, and option D running terminal. The right answer is option C, both running and starting terminal. hermetically sealed compressor में रनिंग और स्टार्टिंग टर्मिनल इन दोनों टर्मिनल की हाई रेजिस्टेंस वैल्यू होती है। क्वेश्चन नंबर 2. What is the approximate auto ignition temperature of R290? रेफ्रिजरेंट R290 का स्वयं प्रज्वलन तापमान लगभग कितना होता है? ऑप्शन ए 630 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी 750 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी 450 डिग्री सेल्सियस, and option D 740 degree Celsius. The right answer is option C 450 degree Celsius. रेफ्रिजरेंट R290 का स्वयं प्रज्वलन तापमान लगभग 450 डिग्री सेल्सियस इतना होता है। क्वेश्चन नंबर 3. Which type of suction valve is fitted with रोटरी कंप्रेसर? रोटरी कंप्रेसर के साथ किस प्रकार का सक्शन वाल्व लगाया जाता है? ऑप्शन ए डीएक्स वाल्व, ऑप्शन बी डिस्चार्ज वाल्व, ऑप्शन सी चेक वाल्व, एंड ऑप्शन डी कंट्रोल वाल्व. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी चेक वाल्व. रोटरी कंप्रेसर के साथ चेक वाल्व प्रकार का सक्शन वाल्व लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट टाइप ऑफ कंप्रेसर इज यूज्ड इन एयर कंडीशनिंग प्लांट? एयर कंडीशनिंग प्लांट में किस प्रकार का कंप्रेसर इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए हार्मेटिक सील्ड कंप्रेसर, ऑप्शन बी कमर्शियल रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, ऑप्शन सी रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, एंड ऑप्शन डी रोटरी कंप्रेसर. द राइट आंसर इज ऑप्शन बी कमर्शियल रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर. एयर कंडीशनिंग प्लांट में कमर्शियल रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर इस प्रकार का कंप्रेसर इस्तेमाल किया जाता है। Question number 5. The sum of atmospheric pressure and gauge pressure is called dash. वायुमंडलीय दबाव और मापक दबाव के जोड़ को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए सक्शन प्रेशर, ऑप्शन बी एब्सोल्यूट प्रेशर, ऑप्शन सी डिस्चार्ज प्रेशर, एंड ऑप्शन डी वैक्यूम प्रेशर. द राइट आंसर इज ऑप्शन बी एब्सोल्यूट प्रेशर. वायुमंडलीय दबाव और मापक दबाव के जोड़ को एब्सोल्यूट प्रेशर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6. व्हाट विल बी द डिस्चार्ज प्रेशर of a proper efficient hermetic sealed compressor? उचित क्षमता वाले हार्मेटिक सील्ड कंप्रेसर का डिस्चार्ज प्रेशर कितना होना चाहिए? ऑप्शन ए 200
psi, option B 100 psi, option C 300 psi, and option D 150 psi. The right answer is option C 300 psi. उचित क्षमता वाले हार्मेटिक सील्ड कंप्रेसर का डिस्चार्ज प्रेशर यह 300 psi इतना होना चाहिए. Question number 7. Which property of desiccant is recommended for a refrigeration unit? रेफ्रिजरेशन यूनिट के लिए किस प्रकार के गुणधर्म वाले डेसिकेंट यानी निर्जलक का अनुरोध किया जाता है? ऑप्शन ए बोथ एसिड एंड वाटर एब्सॉर्बिंग, ऑप्शन बी एयर बबल्स होल्डिंग, ऑप्शन सी वाटर एब्सॉर्बिंग ओनली, and option D acid absorbing only. The right answer is option A both acid and water absorbing. रेफ्रिजरेशन यूनिट के लिए पानी और एसिड यह दोनों सोखने वाले गुणधर्म के डेसिकेंट का अनुरोध किया जाता है. Question number 8. In domestic refrigerator, OLP is connected in series with dash. घरेलू उपयोगी रेफ्रिजरेटर में OLP सीरीज द्वारा किस टर्मिनल को जोड़ी जाती है? ऑप्शन ए रनिंग टर्मिनल, ऑप्शन बी स्टार्टिंग टर्मिनल, ऑप्शन सी मेन टर्मिनल, एंड ऑप्शन डी कॉमन टर्मिनल. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी कॉमन टर्मिनल. घरेलू उपयोगी रेफ्रिजरेटर में OLP सीरीज द्वारा कॉमन टर्मिनल को जोड़ी जाती है. क्वेश्चन नंबर 9. विच टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट हैज GWP and ODP वैल्यू? इनमें से किस प्रकार के रेफ्रिजरेंट को GWP और ODP मूल्य प्राप्त है? ऑप्शन ए R134A, ऑप्शन बी R410A, ऑप्शन सी R022, and option D R600A. The right answer is option C R022. इनमें से R022 इस प्रकार के रेफ्रिजरेंट को GWP और ODP मूल्य प्राप्त है. Question number 10. A king valve is used in cold storage for dash. कोल्ड स्टोरेज में किंग वॉल्व किस प्रकार के काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए रिलीजिंग नॉन कंडेंसेबल गैसेस, ऑप्शन बी पंपिंग डाउन द सिस्टम, ऑप्शन सी collecting liquid from condenser, and option D draining liquid from receiver. The right answer is option B pumping down the system. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए. हम जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में. तब तक के लिए गुड बाय.